जी सारे सत श्री अकाल। मैं प्रितपाल सिंह स्नेक सेवर पटियाले तो ये तुहानूं दिखाण लग्या जी रात दा शैतान नाइट किलर कॉमन क्रैत जिन्हों काला कौडियां वाला भी कहते हैं, संखचूड़ भी कहते हैं। सो दोस्तों बारिशों के दिन चल रहे हैं, अपने घर च साफ सफाइया रखो। किसी प्रकार की दरवाजे च कोई स्पेस नहीं होनी चाहिए। ये आम ही अपने घर च आ जाते हैं। तो जो कि सप की कुछ आदत होंगी है कि इंसान के नाल ही बिस्तर के उपर चढ़ के लेट जाता जी। जो ही इंसान किसी प्रकार की कोई हरकत करता है सो दोस्तों ये बड़ी जबरदस्त बाइट करता है। कैमरामैन नूं बेनती है कि इसदा पैटर्न दिखाया जाए बिल्कुल। तो देखो अपनी रीयल दुनिया के जाने वास्ते कितना काला है जी। ये रात को बिस्तर से चढ़ के बाइट करता है। जो ही इंसान गर्दन जां कोई अपना अंग पैर हिलांदा है तो ये बाइट करता। सो दोस्तों जिहदा कोई भी लक्षण नहीं, 2 घंटिया बाद पेट च दर्द, उल्टी, चक्कर, घबराहट, साह लैण दे विच दिक्कत, जिहड़ी अख की पलक है अपने आप गिरनी शुरू हो जाती है। सो दोस्तों अपने बाथरूम की, अपने कमरिਆਂ की, बैडरूम की जी स्पेस होंगी है दरवाजे के नीचे तो उन्होंने चंगी तरह एन क्लीयर बना के रखो जी। किसी प्रकार का कोई जालियां दे विच सुराख नहीं होना चाहिए। जो भी आप जुत्ती पानी है हाई नैक जुत्ती झाड़ के पानी है जी। कपड़े पाने ने कपड़े झाड़ के कोशिश करनी है कि हर रोज़ बरसातों के दिन चलते हैं बिस्तर भी झाड़ के सोईए तो चंगी गल है। सो दोस्तों ये जा रहा जी अपनी रियल दुनिया के विच। साडा नंबर है जी 98 151 16 964। इस तरह दी होर वीडियो देखने वास्ते साडा यूट्यूब ते चैनल है जी PSD स्नेक। सो दोस्तों रिक्वेस्ट जू अपना ध्यान रखो, अपने कमरिਆਂ ਦਾ, बाथरूम ਦਾ ध्यान बना के रखो ਤਾਂ जो ਆਪਾਂ इस कॉमन क्रैत, संखचूड़, काला कौडियां वाला साइलेंट किलर इस तो बच सकीए। ओके जी।